दोस्तों अक्सर आपने अपने पेट से गुड़गुड़ की आवाज आते सुना होगा, लेकिन आपने ये कभी सोचा है कि ये आवाज आती क्यों है? इसको समझने के लिए आपको ये समझना होगा हम जो खाना खाते हैं वो खाने से लेकर मल बनने तक कैसे आगे बढ़ता है। हमारे जो आहार नाल और इंटेस्टाइन है ये खाना को आगे बढ़ाने के लिए फैलता और सिकुड़ता है, जिसके कारण खाना आगे बढ़ पाता है और वेब जैसा मोशन बनाता है। ये फैलने और सिकुड़ने को पेरिस्टल्सिस कहा जाता है। ये पेरिस्टल्सिस हमेशा ही होते रहते हैं और इसके कारण ही गुड़गुड़ की आवाज आती है, लेकिन ये आवाज तब ज्यादा होती है जब पेट खाली होता है।